वाओ, इतनी सारी गाड़ियाँ, पूरा सब मैजिक से आया। चलो इसे अब हम कलेक्ट करेंगे। कलेक्ट बॉक्स तो हमारा है ही नहीं। चलो चलो जादू से बाद में मंगाएंगे, आज जादू से नहीं मंगाएंगे, आज इसके ऊपर लेंगे हम। वाओ, ये देखो बच्चों, इतनी सारी गाड़ियाँ हमने जादू से मंगाया था। आपने नहीं देखा? पहले की वीडियो में हम लोग दिखाए थे कैसे मंगाए थे जादू से। आप लोग देख सकते हो, नीचे आ गया है, वो वाला वीडियो देखो, आ जाएगा। चलो इसके ऊपर हम सब गाड़ी रख देंगे, फिर हम लोग एक साइड में ले जाएंगे इनको। ठीक है, चलो उठाते हैं गाड़ियाँ। ये कौन सी गाड़ी है? वाओ, पुलिस वाली गाड़ी। वाओ बच्चों, इधर आओ इधर आओ, देखो देखो देखो, कितनी सारी गाड़ियाँ। वाओ, ये देखो सुपर बाइक, ये भी हमें मिला था। वाओ, ये देखो, ये भी हमें मिला था जादू से। मुझे भी नहीं पता कहाँ से आया था गाड़ियाँ। चलो चलो, हमें तो सब कुछ फ्री में मिल गया। वाओ, ये देखो एरोप्लेन, नहीं नहीं एरोप्लेन नहीं, ये तो हेलीकॉप्टर है। वाओ, ये देखो, वो वाओ, ये देखो, ये कौन सी गाड़ी है? जेसीबी। चलो जेसीबी को भी रख देते। ये हमारा ये कहाँ पे भाग रहा है? ये मोटरसाइकिल मेरा रुक नहीं रहा है। कोई बात नहीं, वो सब बाद में हम कलेक्ट कर लेंगे। चलो ये सब पहले कलेक्ट करके इसके ऊपर रख देते हैं। ये कौन सी गाड़ियाँ है? ये भी जेसीबी है, ये छोटा वाला जेसीबी। चलो कोई बात नहीं, इसे भी हम रख देते हैं। अभी हमारे पास कलेक्ट करने के लिए बहुत सारी गाड़ियाँ हैं। वाओ, आप लोग देख रहे हो कितनी सारी गाड़ियाँ, सब जादू से आया हमारा ये सब गाड़ियाँ। चलो चलो रख देंगे, सब गाड़ी ले लेंगे, सब गाड़ी ले लेंगे। वाओ, इसमें तो जगह नहीं हो रहा है। कोई बात नहीं, सब लेंगे गाड़ियाँ। वाओ, ये पैर के नीचे भी आ रहा है कुछ गाड़ियाँ। कोई बात नहीं, ये देखो, वाओ सुपर कार, ओ माय गॉड सुपर कार। चलो इसको ऊपर रख देते हैं। और ये कौन सी गाड़ियाँ है? वाओ, ये तो हेलीकॉप्टर है, व्हाइट हेलीकॉप्टर। चलो हेलीकॉप्टर को भी रख देते हैं। हेलीकॉप्टर को कहाँ पार्क करेंगे? इसको पार्क करने की जगह ही नहीं है। कोई बात नहीं, इसको ऊपर रख देते हैं। ये देखो हमारा ट्रक। वाओ ट्रक, ओ माय गॉड, कितनी प्यारी प्यारी गाड़ियाँ और बड़ी बड़ी गाड़ियाँ हैं। देखा आपने? देखा? ये देखो, वाओ ट्रैक्टर, ट्रैक्टर भी हम रख देते हैं। और क्या है? और क्या है? ये कौन सी? ये तो छोटी गाड़ी है। चलो कोई बात नहीं, ये इसको भी रख देते हैं ऊपर। और पीछे हमारी बहुत सारी गाड़ियाँ हैं, सब गाड़ी हम लोग कलेक्ट करने वाले हैं। वाओ, ये देखो स्कूल वैन। चलो स्कूल वैन को भी रख दिया। ये गिर क्यों रहा है गाड़ियाँ हमारा? वाओ, इतनी सारी गाड़ियाँ, देखा आपने? वाओ, ये देखो कितनी बड़ी गाड़ियाँ है। चलो चलो सब कुछ कलेक्ट करेंगे, सब कलेक्ट करके रख देंगे। सब ले लूंगा, सब ले लूंगा। वाओ, ये देखो इसके अंदर रख दिया। ओ माय गॉड, ये देखो इसके अंदर शेर और हाथी है। देखा आपने? वाओ, इतना प्यारा प्यारा गाड़ियाँ है। चलो चलो सब कुछ कलेक्ट करूंगा, कुछ नहीं छोड़ूंगा यहाँ पे, सब ले लूंगा। ये देखो, वाओ इतनी बड़ी बड़ी गाड़ियाँ हैं। वाओ, ये देखो, ये देखो जेसीबी। वाओ जेसीबी। चलो मुझे तो बहुत मजा आ रहा है खेलने में। क्या आपको मजा आ रहा है देखने में? वीडियो को लाइक कर दो, कमेंट कर दो, लाल वाला बटन है सब्सक्राइब का, सब्सक्राइब कर दो। वाओ, ये देखो बच्चों, वो वाओ बहुत सारी गाड़ी, पीछे भी बहुत सारी गाड़ियाँ हैं। चलो कोई बात नहीं, वो सब वहीं पे रहने दो, हम लोग पहले अपना गाड़ियाँ ले लेते हैं। वाओ, हमारा एरोप्लेन का तो ये टूट रहा है बार बार। कोई बात नहीं। और नो, फिर से गिर गया। चलो इसको हम फिर से कलेक्ट करते हैं। वाओ, ये देखो हमारा कलेक्ट तो पूरा भर गया, इसमें अब जगह ही नहीं है और रखने के लिए। ये देखो, वाओ, ओ नो, हमारा एक बाइक छूट रहा है इधर। कोई बात नहीं, बाइक को भी ले लेंगे। वाओ, भ्रम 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 बुम। ये देखो इसको ऊपर रख दिया। इतना मजा आ रहा है देखने में। वाओ, इतनी सारी गाड़ियाँ, क्या आप लोगों ने देखा है इतनी सारी गाड़ियाँ कभी? वाओ, ये देखो, बाय बाय, मिलते नेक्स्ट वीडियो में।